नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोजाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। लौंग किसी भी तरह के खांसी के लिए लौंग एक बेहतर उपाय है। इसके लिए एक चिमटी की मदद से लौंग को सीधा आग में भून ले। भुनी हुई लौंग हल्की सी फूट जाती है। एक बार में 3 से 4 भुनी लौंग चबा लीजिए। ये थोड़ी तीखी तो लगेगी, लेकिन आपको महसूस होगा कि अगले ही मिनट खांसी कम हो जाएगी। सरसों के बीज बलगम वाली खांसी से राहत पाने के लिए आप सरसों के बीज का उपयोग कर सकते हैं। इसमें सल्फर होता है जो बलगम के प्रभाव को बढ़ाता है। आपको बस इतना करना है कि 1 चम्मच सरसों के बीज को 1 कप गर्म पानी में डालना है। फिर बलगम वाली खांसी से छुटकारा पाने के लिए इस मिश्रण को पीना है। शहद बलगम को बाहर निकालने के लिए शहद एक प्रभावी घरेलू उपचार है। साथ ही यह एंटी इंफ्लेमेटरी की तरह काम भी करता है। कफ की पतली झिल्ली जो गले में अटकी रहती है, जिसके कारण गले में बार बार खुजली होती है और खांसी आती है, आपको इससे राहत पाने के लिए गर्म पानी में शहद मिलाकर पीना चाहिए।